हेलो फ्रेंड्स, मैं उषा बंसल। आज आपको मई का जो मैंने ऑर्डर मंगाया है वो दिखाती हूँ। मई का ऑर्डर मेरा आज फर्स्ट मई का ऑर्डर आया है और उसमें जो प्रोडक्ट्स आए हैं वो मैं दिखाती हूँ। ये मेरा जीजी का गोल्ड एसेंजा परफ्यूम है। इस ऑर्डर में मेरे मोस्टली प्रोग्राम और गिफ्ट के हैं या ऑफ़र के हैं। तो ये मैंने बीसी प्रोग्राम में मंगाया है, ये एसेंजा और ये एसेंस का बॉडी लोशन, ये दोनों मैंने बीसी प्रोग्राम में मंगाए हैं। और इसके बाद ये हमारी नई फेशियल किट है जो कैटलॉग से कुछ 650 की परचेजिंग करने पर अच्छे डिस्काउंट में मिल रही है। दूसरा, ये मैंने चार ऑरेंज फेस वॉश मंगाए हैं। ये मेरा अप्रैल में एक अप्रैल सरप्राइज़ करके एक गिफ्ट था जिसमें परचेजिंग करने पर 1000 रुपीज़ के गिफ्ट फ्री मिलने थे। तो ये मेरा उस ऑफ़र के गिफ्ट हैं जो मुझे 1000 की MRP के गिफ्ट बिल्कुल फ्री मिले हैं। तीसरा, ये काजल है हमारे, ये 5 काजल मैंने मंगाए हैं जो बहुत अच्छे काजल हैं और मेरे फेवरेट हैं। उसके बाद ये क्लॉथ फेस मास्क है जो ये भी मैंने मई ऑर्डर में मंगाया है। और इसके बाद ये जो मैं स्कार्फ पहनी हुई हूँ, ये भी एक हमारा ऑफ़र चल रहा है इसके बारे में मैं आपको अगली वीडियो में दूँगी। ये भी मैंने एक ऑफ़र चल रहा है उसमें क्वालिफाई किया है। तो ये मेरा पूरा जो ऑर्डर है वो 100 पॉइंट्स का है मई ऑर्डर। और ये मोस्टली मेरे सारे गिफ्ट्स जो हैं ये मैंने कोई ना कोई इसमें गिफ्ट जीता है, चाहे वो ऑफ़र का हो या सरप्राइज़ ऑफ़र हो या एक्टिविटी ऑफ़र हो, कुछ भी। तो आपको मेरा चैनल अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और थैंक यू।